सेकेंड साउंड ऑफ वॉवेल आई, स्वर आई की दूसरी आवाज। दोस्तों, अब तक हमने आई इस अक्षर की पहली आवाज सीखी और जो थी ई, पर आई इस स्वर को एक से अधिक आवाजें हैं। आई इस स्वर को 3 आवाजें हैं। इस वीडियो में आई इस स्वर की दूसरी आवाज क्या है वह हम सीखने वाले हैं। दोस्तों, आई की दूसरी आवाज होती है अ। ध्यान दीजिए, आई की दूसरी आवाज होती है अ और इसलिए BIRD का उच्चारण होता है बर्ड। बिर्ड नहीं, उच्चारण होता है बर्ड, क्योंकि इस शब्द में आई की दूसरी आवाज का उपयोग हुआ है। चलिए और कुछ शब्द देखते हैं जिनमें आई की दूसरी आवाज मतलब अ का उपयोग हुआ है। शब्द है BIRD, उच्चारण बर्ड। बर्ड मतलब पंछी। अगला शब्द GIRL, दूसरी आवाज का उपयोग वो है अ और इसलिए GIRL, उच्चारण गर्ल। गर्ल मतलब लड़की। थर्ड साउंड ऑफ वॉवेल आई, स्वर आई की तीसरी आवाज। दोस्तों, अब तक हमने आई की 2 आवाजें सीखी। आई की पहली आवाज थी ई, इंक वाली ई, और आई की दूसरी आवाज थी अ, बर्ड वाला अ। इस वीडियो में हम आई की तीसरी आवाज देखने वाले हैं। दोस्तों, आई की तीसरी आवाज होती है आई। ध्यान दीजिए, आई की तीसरी आवाज होती है आई और इसलिए WILD, जिसमें आई की तीसरी आवाज का उपयोग हुआ है, उसका उच्चारण होता है वाइल्ड। ध्यान दीजिए, आई की तीसरी आवाज आई और इसलिए WILD का उच्चारण होगा वाइल्ड। चलिए कुछ शब्द देखते हैं जिसमें आई इस स्वर की तीसरी आवाज मतलब आई का उपयोग हुआ है। शब्द है FIND। आई की तीसरी आवाज आई, इसलिए FIND का उच्चारण होगा फाइंड। फाइंड मतलब ढूंढना। उसी प्रकार HIND, उच्चारण हाइंड। BIND, उच्चारण बाइंड। MIND, उच्चारण माइंड। HIND, उच्चारण हाइंड। IRIS, उच्चारण आइरिस। ITEM, उच्चारण आइटम। दोस्तों, ध्यान दीजिए, इस वीडियो में हम आई की तीसरी आवाज मतलब आई से बने शब्द कैसे पढ़ने हैं वह देख रहे हैं। शब्द है TINY। इस शब्द में भी आई की तीसरी आवाज मतलब आई का उपयोग हुआ है और इसलिए TINY का उच्चारण होगा टाइनी। टाइनी मतलब नन्हा। उसी प्रकार TIDY का उच्चारण होगा टाइडी। चलिए यह वीडियो दोबारा देखते हैं और आई की तीसरी आवाज मतलब आई से बने शब्द कैसे पढ़ने हैं वह सीखते हैं।